नमस्कार साथियों। प्राय ड्राई होने से नाक में बहुत खुजली होती है, कभी कभी खून भी निकल जाता है। तो ऐसी स्थिति में सबसे पहले हमें रिंग फिंगर के मिड जॉइंट पर ये रिंग चलानी है या फिर हाथों से मसाज करके ट्विस्ट करना है। उसके बाद येलो कलर के स्केच पेन से इसके अराउंड येलो कलर का घेरा बना देना है। लेकिन कभी कभी बहुत छींके भी आती हैं, एलर्जी भी हो जाती है। उसके लिए हमें इसी तरह मसाज करनी है और दोनों रिंग फिंगर के मिड जॉइंट पर ब्लैक एंड वायलेट कलर का घेरा बढ़ा लेना है। ब्लैक एंड वायलेट कलर का घेरा बना देना है छींके और एलर्जी में। थैंक यू। प्लीज लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय वीडियो। थैंक यू।